क्यूट लल्ला पैरोट में आपका स्वागत है। देखिए टकली यहीं पर है। बोला मिठू, देखने बोलने के लिए बोलते टक टुक करती है। और बाकी दोनों मोटा यहीं पे है। एक वो मोटा देखा तब तो पूरा उड़िया के आने लगा इन्हें। वो बाकी एक और बाचा है जो देखिए खाना खा रहा है। इसको अभी जस्ट खाना दिए थे तो खाना खा रहा है। और बाकी सब उधर है। उधर चलते हैं, आपको दिखाते हैं उधर। बाकी देखिए इधर आ चुके हैं। वो बाकी वो बोल रही है, तो दादी बोल रही है कि बोल रही है। और बाकी यहाँ पर देखिए तोतिया यहीं पे है और मीठू यहीं पे है। बोलते हो बोलो मिठू, ना टें बोलो रे क्या हुआ, बोलने बोलो। और बाकी देखिए तोतिया वहाँ पर बैठी हुई है, देख रहे ना बैठी हुई है। बोल ठीक है बाय बाय, ये दिखाना चाहते थे, बाय। लेके